तो दोस्तों ये मिट्टू आज दरख्त पर ऊपर चढ़ा हुआ है। दरख्त की मनाजिर ऊपर से देख रहा है। देखता है कि दरख्त में कहीं सुराख है या नहीं, ताकि मैं बच्चे निकाल सकूं। क्योंकि बच्चों का जब टाइम आएगा तो तक मेरा इंतज़ाम हो गया होगा। मुझे ढूंढने की फिर ज़्यादा ज़रूरत नहीं होगी। ये मिट्टू उस कोशिश में लगा हुआ है और दरख्त के ऊपर चढ़ा हुआ है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया।